हमारे एक नए ब्लॉग के अंदर। और मैं आप करीब 9 बज रहे हैं, 9:30, और मैं जा रहा हूँ इस समय अपना मेडिकल स्टोर बंद करके। और मैं एक चीज़ को 4-5 दिनों से नोटिस कर रहा हूँ, और वो चीज़ आपको दिखाऊंगा कि मुझे रास्ते में जाते समय कैसी अजीब अजीब आवाज़ें आती हैं। तो मैं आज आपको पूरा दिखाने वाला हूँ कि किस तरीके की आवाज़ें आती हैं और कैसी आवाज़ें आती हैं। और वहाँ पे ना एक हवेली है रास्ते में, उस हवेली में से कुछ अजब बहुत ही ज़्यादा अजीब अजीब सी आवाज़ें आती हैं। वो हवेली कम से कम है 200-250 साल पुरानी हवेली है। मैं आपको दिखाऊंगा उस हवेली के अंदर क्या रहता है। और पता नहीं कि उस हवेली के जैसी पास पहुंचता है ना, तो एक ऐसी अजीब अजीब सी आवाज़ें आती हैं ना, एकदम से डरावनी बहुत ज़्यादा। तो मैं आज आपको पूरे दिखाने वाला हूँ कि उस हवेली के अंदर क्या है और कैसी कैसी आवाज़ें आती हैं उस हवेली के अंदर। तो मेरी ये बाइक खड़ी है और मैं अभी जाने वाला हूँ। तो भाई मैं निकलूँगा और मैं आपको पूरे रास्ते में ना नोटिस कराऊँगा कि यार ये अजीब अजीब सी आवाज़ें कहाँ से आ रही हैं। और मैं बहुत दिनों से ये चीज़ को नोटिस कर रहा हूँ, पर मैंने सोचा यार भाई मैं तुम्हें बताऊँगा नहीं, लेकिन आज मुझे इस व्लॉग में आपको बताना ही पड़ा कि यार मुझे मेडिकल से जाते समय कितनी परेशानी होती है और मैं इन चीज़ों को कितनी परेशानी को मतलब झेल के पार करके तब जाता हूँ, कैसी कैसी आवाज़ें आती हैं। तो मैं चलता हूँ, फाइनली दिखाऊँगा मैं आपको करीब 200 साल पुरानी जो बिल्डिंग है उसमें कैसी आवाज़ें आती हैं। तो फाइनली मैं अपना शटर डालने वाला हूँ, तो मैं शटर डालता हूँ। तो फाइनली मैं अपना शटर डालने वाला हूँ। मैं करता हूँ अभी लाइटें जो हैं बंद। ओ फाइनली मैंने लाइट बंद कर दी, तो मैं बंद करता हूँ लाइट। तो फाइनली मैंने अपना शटर लाइट जो है बुझा दी गई है और मैं तारे उठाता हूँ और ये बंद करता हूँ अपना शटर गिराता हूँ। शटर गिराने के बाद मैं आगे की ओर निकलूँगा और दिखाऊँगा कि किस तरीके की आवाज़ आ रही है। इसी की वजह से मैं मेडिकल पर ज़्यादा समय तक नहीं रुकता, क्योंकि अजीब अजीब आवाज़ें आती हैं इसकी वजह से। तो फाइनली भाई मैंने शटर गिरा दिया है, आप देख सकते हो। और मैं अपनी गाड़ी स्टार्ट करता हूँ और निकलता हूँ आगे की ओर। किस तरीके की आवाज़ आती है वो सुनाऊँगा मैं आपको। और अपनी गाड़ी करता हूँ मैं स्टार्ट। ये मैंने अपनी गाड़ी की ये हो गई चाबी ऑन और गाड़ी न्यूट्रल, और मैंने कर दी स्टार्ट। और फाइनली चलते हैं हम आगे की ओर। तो फाइनली हमने गाड़ी स्टार्ट कर दी और हम बढ़ते हैं आगे की ओर। तो गाड़ी हमारी अभी बढ़ते हैं आगे की ओर। मैं दिखाऊंगा पूरी रास्ता की किस तरीके से जो अजीब अजीब सी आवाज़ें सुनाई देती हैं। तो भाई चलो स्टार्ट कर दिया मैंने, और मैं दिखाऊंगा रास्ते में जो 200 साल पुरानी हवेली है वो क्या है। तो मैं ज़्यादा तेज़ नहीं चलूँगा, अभी ज़्यादा तेज़ नहीं चलूँगा। मैं एक हाथ से फ़ोन पकड़ा हूँ मैं और एक हाथ से मतलब बाइक चला रहा हूँ। तो मैं फाइनली आगे की ओर चलता हूँ सीधे, और दिखाऊँगा किस तरीके की जो है हवेली से आवाज़ आती है। तो फाइनली मैंने अपना ब्लॉग चल दिए हम आगे की ओर। हम आगे की ओर जा रहे हैं, तो आप देख सकते हैं। तो फाइनली आगे की ओर जा रहा हूँ। हवेली देखते हैं कहाँ पड़ती है वो। और ये स्कूल है सरकारी, ये प्राइवेट स्कूल है, ये बंद हो चुका है और कोई भी नहीं है भाई। और मैं अकेला जा रहा हूँ, सुनसान रास्ता है। आप देख सकते हो कि अभी से कैसी कैसी आवाज़ें सुनाई दे रही हैं, कुछ अजीब सी आवाज़ें सुनाई दे रही हैं भाई, बहुत ज़्यादा अजीब सी आवाज़ें सुनाई दे रही हैं। तो भाई मैं आपको दिखा दूँ कि लग रहा है मुझे कुछ इधर कुछ है। और भाई मेरे आगे से सरकटा निकल गया भाई, वो आगे से सरकटा निकला भाई, आगे से कोई जानवर निकल रहा है भाई। और वो निकल रहा है आगे निकल गया यार, ये देखा नहीं। और मैं हवेली के नज़दीक पहुँचने वाला हूँ भाई, अभी लग जाएगा 1-2 मिनट लगेगा भाई। आवाज़ें देख सकते हो तुम आप। अब इससे तो मतलब कैसी कैसी आवाज़ें सुनाई दे रही है भाई, बहुत अजीब सी आवाज़ सुनाई दे रही है भाई। चलो कोई भी नहीं है भाई, कोई भी आना जाना नहीं कर रहा भाई, और मैं जाता हूँ अकेला। और फाइनली मैं देख सकता हूँ, अभी दिखा सकता हूँ आपको किस तरीके की आवाज़ें आ रही हैं। अभी देख सकते हो, आप महसूस कर सकते हो कि अभी मैं हवेली के पास पहुँचने ही वाला हूँ भाई। किस तरीके की हवेली है, और भाई बहुत ही ज़्यादा मतलब आवाज़ें सुनाई दे रही हैं भाई। मुझे बहुत ज़्यादा डर लग रहा है, अभी से अभी तो मैं हवेली के पास भी नहीं पहुँचा भाई, इतनी ज़्यादा और डर लग रहा है मुझे कि बहुत अजीब अजीब सी आवाज़ें सुनाई दे रही है। पता नहीं कैसी कैसी आवाज़ें सुनाई दे रही है भाई। मैं ब्लॉग देख रहा हूँ, उसको मैं हवेली के अंदर भी दिखाऊँगा कि किस तरीके की हवेली है। तो भाई अभी भाई मैं पहुँच चुका हूँ हवेली के पास ही पहुँचने वाला हूँ भाई। मुझे बहुत ज़्यादा डर लग रहा है भाई, बहुत ज़्यादा डर लग रहा है भाई। किस तरीके की हवेली है और मैं दिखाता हूँ आपको।
चाहिए हवेली के लिए। तो भाई मुझे मेरी हिम्मत काम नहीं कर रही है भाई, मेरी हिम्मत काम नहीं कर रही कि मैं अब आगे जा पाऊँ भाई, मैं नहीं जा पाऊँगा क्योंकि अकेले के साथ और जंगल कितना ज़्यादा भाई, मैं अभी नहीं जाऊँगा इस हवेली को, मुझे डर लग रहा है बहुत ही भाई। राम राम।